I'm architect Atit Jain. We are a team of IITians and we offer one-stop solutions for house planning, construction and interior design services pan-India. We believe that a space should not only look good but should also feel good to be in. And as such, we design to maximize natural light, optimize ventilation and promote a healthy and comfortable environment for its occupants. Today, we are showcasing our project Sun House, which was awarded Dream Home by Ultratech in 2021. Built on a west and north facing corner plot of size 50 by 50, it is around 5,000 square feet of built up area for a family of three. We understand that every project is unique and requires a different approach. So we decided to open up the inside volume by placing two double heights adjacent to each other, which added natural light and a sense of luxury to the house. The elevation is designed in a combination of exposed concrete and brick masonry, while the interiors are done in concrete textures, whites, grays with wooden accents. If you are also looking to build your dream home, please contact us on the given number. Now, let's have a look. आप भी ऐसा ही ब्यूटीफुल विला बनाना चाहते हैं तो हमसे गिवन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं. वी आर केटरिंग ऑल मध्य प्रदेश एंड सेंट्रल इंडिया फॉर टर्नकी सर्विसेज. ऑल द फैब्रिकेशन इज फिनिश्ड इन ब्लैक ड्यूको पेंट इंक्लूडिंग दिस स्क्रीन विच गिव्स प्राइवेसी टू द डाइनिंग एरिया फ्रॉम द रोड. एज यू कैन सी the garden wraps around the house on all three sides. Let's go inside now. So as you can see, this is the main door done in teak wood, which is 9 feet in height. And you enter the entrance lobby here. Now, सामने we see this wall with horizontal grooves done in exposed concrete. The flooring with a step up continues in Italian marble. Then we are greeted with this MS framed teak wood partition screen, जिसका purpose है dining area जो पीछे है उसको privacy देना from the entrance area. We enter this drawing room double height. 25 फीट की हाइट है. दिस इज द नॉर्थ वेस्ट फसाद. सो इसका डबल हाइट को हमने स्क्रीन भी किया है ताकि सन का डायरेक्ट छिलका ना आए. यू कैन लुक थ्रू, दिस इज एडजेसेंट टू अ गार्डन. दिस स्टील यूनिट अगेन इज डिजाइंड इन टीक वुड फिनिश्ड विद द पीयू मैट. सिमिलर पैटर्न जो हमने एंट्रेंस लॉबी में देखा था, एक्सपोज कॉन्क्रीट विद हॉरिजॉन्टल रूफ्स कंटिन्यूस हियर. It becomes a feature wall. Upar aap dekhenge to this marks the passage area. The movement area is marked by this louvered pattern in teak wood again. The size of this living is 13 by 18. The lighting here is done with concealed lights as well, and it changes according to the mood. The profile lights are done in warm temperature, and the concealed lights are done in pure white temperature. So, mood ke hisab se aap jo light chahiye wo on kar sakte hain. So, as we move from the living area to the dining area, the flooring also changes from Italian marble to terrazzo tiles. Here, the front wall again is done with a different pattern in exposed concrete, which can be switched to mood light
Above, we have profile lights and concealed lights in pure white. This dining area is 10 by 15. And this is the staircase leading up to the first floor, which is again done in black granite and wood. The railing is done in MS, which is powder finished, duco painted in black, with a handrail in wood. And here, with a step down, we have a service entry, a powder room, and a grocery window. जैसे ही आप सर्विस एंट्री से आते हैं, अपन सब्जियां लेके आते हैं या कुछ भी लेके आते हैं, उसके लिए वी हैव प्रोवाइडेड दिस ग्रोसरी विंडो हियर विच कनेक्ट्स टू द किचन. सारी ग्रोसरी सारा सामान यहीं से किचन में पास किया जाता है. टू सेपरेट द पब्लिक एरियाज फ्रॉम द सेमी पब्लिक एरियाज वी हैव गिवन अ स्टेप डाउन. We enter the kitchen area. ये रास्ता है towards the wash area. यहाँ पर एक crockery unit ली है which is lit from the inside. And now we enter the kitchen. So in the kitchen area, हमने यहाँ पे quartz का top use किया है which is very very durable. Space stains भी नहीं पड़ते हैं और बहुत hard होता है ये. For the shutters, हमने glass finish के shutters लिए हैं which is frosted in grey to complement the white top and again the flooring light grey में ली है. So इससे contrast create हो जाता है. Grey की monotony तोड़ने के लिए हमने यहाँ पे slim profile के glass shutters use किए हैं with tinted glass. These are all soft close fittings. क्रॉस वेंटिलेशन के लिए किचन में भी हमने दो विंडोज़ दी हैं. एक विंडो है टुवर्ड्स दी एंट्री जिससे कि हम देख सकते हैं कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है घर में. एंड दूसरी विंडो इज टुवर्ड्स द वॉश एरिया विच इज़ कनेक्टेड फ्रॉम हियर. दिस इज द गेस्ट बेडरूम. जैसे गेस्ट बेडरूम के बढ़ने से पहले यहाँ पे हमारा मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड आ जाता है, मेन सर्किट ब्रेकर्स हैं यहाँ पे जिसको हमने कंसील किया हुआ है. दिस इज द गेस्ट बेडरूम. 12 बाय 15 इन साइज. अगेन वन विंडो टुवर्ड्स द नदन गार्डन एंड द अदर विंडो फॉर क्रॉस वेंटिलेशन. द टीवी यूनिट इज डन इन टी कोट एंड ग्रे. सूम का डिज़ाइन फीचर है इसका ऊपर का ग्रे बैंड जो विच टाइज द रूम टुगेदर. हम ऊपर चलते हैं. यहाँ पे भी लैंडिंग स्टोरेज दिया गया है टू यूटिलाइज द एरिया. ऊपर आते ही वी एंटर दिस डबल हाइटेड लिविंग एरिया विच इज 20 फीट बाय 15 फीट. इस घर की जो मेन कॉन्सेप्ट है वो यही है कि इस घर में दो डबल हाइट्स हैं. एक डबल हाइट जो नीचे के ड्राइंग रूम से थी ग्राउंड से फर्स्ट फ्लोर तक. Connects with the second double light spanning from first floor to the second floor over this family area. यहाँ पे हमने north face के लिए north light के लिए दो slit windows दी हुई हैं. The TV unit is done in PU finish in whites and greys, accented with wood and this beautiful center table. Which can be configured as per requirement. The double height is the feature wall. This space same pattern continue हो रहा है जो नीचे dining wall पे हो रहा था. Finished in exposed concrete.
And the highlight of this area, ये beautiful sofa, finished in leatherite and of Italian design. Light और ventilation की कहीं पर भी कमी नहीं है. ये north light को अंदर लेके आने के लिए हमने यहाँ पर भी slit windows दी हुई हैं above the TV unit. अब हम terrace garden में चलते हैं. Approximately 9x9 का है ये साइज. And this continues into an L shape. यहाँ पे हमने टाइल्स हार्ड टॉप कर दिया है सो दैट यू कैन प्लेस चेयर्स एंड सिट. To my right is the kids bedroom and to my left is the master bedroom जहाँ पे अब हम चलते हैं. The reason that we have taken marble here क्योंकि जब हम vitrified tiles देते हैं तो उसमें अगर ऐसा pattern होता है तो वो repeat होता है. यही beauty होती है किसी भी natural stone की, natural marble की, कि उसका रेशा, उसकी veins कभी भी repeat नहीं होती. इस room का theme हमने warm रखा है और सारे wooden accents लिए हैं. उसको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए हमने एक लाइट कलर सेम फ्लोरिंग ली है और एक डार्क कलर बेड लिया है. दिस बेड इज ऑल्सो फिनिश्ड इन लेदराइट विद इनबिल्ट स्टोरेज. दिस इज अ स्लिट विंडो विच हैज अ व्यू टू द गार्डन, द कॉलोनी गार्डन इन द फ्रंट ऑफ द हाउस. हाई लेवल पे इस विंडो को रखा गया है जिससे कि एलिवेशन भी बहुत अच्छी लगती है और इस कमरे में कहीं से भी हम देखते हैं तो हमें हमेशा गार्डन का व्यू मिलता है. छोटा इस विंडो को इसलिए रखा गया है बिकॉज ये वेस्ट फसाड है, यहाँ से धूप और हीट गेन बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए हमने इसको स्लिट की तरह रखा है. सो हम हियर वी हैव अ प्राइवेट बालकनी. यहाँ पे हमने दाना फिनिश का टेक्सचर यूज किया है और यहाँ पे हमने एक्सपोज ब्रिक मेसनरी का फिनिश किया है जो कि घर की थीम को फॉलो करता है, एलिवेशन की थीम को फॉलो करता हुआ. दिस इज द वे विच कनेक्ट्स टू द मास्टर बेडरूम टू द टेरेस गार्डन. ये स्क्रीन यहाँ पे सनलाइट को फिल्टर कर देती है और हीट गेन को कम कर देती है. ये ब्रिज एक तरीके से छज्जा का काम भी करता है नीचे वाले लिविंग रूम के लिए. यहाँ पे हमने डबल लाइट ली थी नीचे ड्राइंग एरिया में एंड दिस इज़ द वेस्ट जहाँ से कि धूप बहुत ज़्यादा आती है, लेकिन हमको इस डबल हाइट का पूरा फ़ायदा उठाना था, पूरी लाइट को अंदर लेना भी था और चिल्का भी अवॉइड करना था. तो इसके लिए हमने पहले एक स्क्रीन यहाँ पे लगाई जिससे कि सनलाइट चेक हो जाती है, आधी हो जाती है और शेडोज़ हो जाती है और साथ ही साथ एक शेडोज़ का बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न बन के आता है यहाँ पे. और जो सेकेंड एडवांटेज मिलता है हमको वो ये है कि शैंडलियर जो है वो हमारा एलिवेशन से दिखने लग जाता है जो घर की खूबसूरती को और बढ़ा देता है. जैसे कि आप देख रहे हैं इधर टीवी यूनिट में हमने एक कियोटिक पैटर्न लिया है इन विनियर एंड इसको कॉम्प्लीमेंट करते हुए हमने इसके ऑपोजिट वॉल पे एक काम वर्टिकल रूट ट्रिप पैटर्न लिया है. Now we enter the dress area here. The dress area ka size approximately 15 feet by 5 feet in width hai. Yahan pe sare tall shutters liye hue hain which are 9 feet in height and again finished with PU paint over veneer with hardwood handles, teak wood handles. Her bathroom mein ek theme continue ho rahi hai which is of combination of a stone and a tile. Yahan pe tile humne do type ke liye hain. One is this
leather finish and the other is this ripped finish जो यहाँ पर और यहाँ पर आप देख रहे हैं, complemented with this Turkish marble. ये भी custom sink भी Turkish marble में बनाया है, along with this door frame and this ledge. Again, mirror पूरा ceiling तक लिया हुआ है. Shower area में भी completely Turkish marble use किया गया है, with accents in this dark grey tile. And a frosted glass partition. अब हम kids room की तरफ चलते हैं. उससे पहले यहाँ पे एक छोटा सा पूजा एरिया है. अगेन पूजा यूनिट पे भी हमने टीक वुड का यूज किया है, विच इज फिनिश्ड इन मैट पीयू, एंड ऊपर लाइट के लिए हमने एक विंडो दी हुई है. दिस इज द किड्स बेडरूम. दिस बेडरूम इज डन इन अ ब्लू थीम. फ्लोरिंग यहाँ पे चेंज होती है, अगेन टेक्स अ कलर ऑफ मेटालिक ब्लू. एक छोटी प्राइवेट टेरेस है यहाँ पे, एंड दिस इज स्टोरेज यूनिट विच कंटिन्यूज इनटू अ स्टडी एरिया. सारे शटर्स हैंडललेस रखने के लिए यहाँ पे हमने शटर्स को थोड़ा सा लंबा बनाया है, और यहाँ पे हमने पुश स्विचेस का यूज किया है. दिस बेड इज अगेन फिनिश्ड इन लेदराइट विद एक्सेंटेड आर्टिफैक्ट्स ऑफ सिमिलर कलर. Bedside lights leading to the dressing area. The dressing area is done in blue deco paint with full height sliders. Approximately 12 feet in depth and 4 feet wide. The kids' washroom is done in blue mosaics accented with Vietnamese white marble. Basin bhi Vietnamese white marble mein inbuilt banaya hua with a drain tray. Iske niche drain hai to drain mein dikhta nahi hai, isme conceal kar diya gaya hai. Niche storage liya hai and it's been deep. इस कमरे के हैंडललेस थीम को मेंटेन करने के लिए बेडसाइड टेबल्स में हमने ये फिंगर ग्रूव दी हुई है, जिसमें कि फ्रंट शटर को 45 डिग्री एंगल पे काट देते हैं, शैम्फर कर देते हैं, जिससे कि यहाँ पे एक फिंगर पॉकेट बन जाता है. एंड इसी का एक दूसरा वर्जन स्टडी डेस्क ड्रॉर्स में यूज किया है, जो कि ये है. इसमें फिंगर बकेट ग्रूव थ्रू आउट नहीं जाती, सिर्फ इतनी सी है. अब हम सेकेंड फ्लोर पे चलते हैं. यहां से आप देखेंगे कि स्टेकेस पर भी अब पूरा ब्लैक ग्रेनाइट आ गया है, इंस्टेड ऑफ अ कॉम्बिनेशन ऑफ वुड एंड ग्रेनाइट. लैंडिंग की वॉल पे भी एक बड़ी विंडो प्लेस की है, विच अगेन एक्ट्स फिल्स द लाइट in this staircase well. Come on to the second floor, we see the beauty, the scale of this chandelier just placed over the family area. Mere right pe ek terrace hai, party terrace you can call it, and left me there's a study cum bedroom. यहाँ पे आते ही एक लाइब्रेरी एरिया है, विच इज डन इन टीक एंड ग्रे. फ्लोरिंग इज अगेन डन इन दीज टेराजो टाइल्स. अ स्टडी डेस्क हियर. बेडरूम विद अ कंसोल टेबल हियर एडजेसेंट टू अनदर टेरेस गार्डन. इस घर का एक फीचर है कि इसमें हर फ्लोर पर
एक टेरेस गार्डन जरूर है। दिस टेरेस गार्डन इज ऑल्सो कनेक्टेड टू द पार्टी टेरेस लाइक वी विल सी। इसके साथ इसका एक बेडरूम वॉशरूम भी है, सेम थीम, अ स्टोन एंड अ टाइल with mirrors to the ceiling, an inbuilt basin with drain drains, a large window for light with an exhaust for ventilation. आइए अब हम पार्टी टेरेस की ओर चलते हैं। This is the party terrace. Which is 35 feet by 18 feet. As you come here, you see this beautiful skylight upar. And the same pattern in the flooring continues, but with the different tile. यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे तो इस roof के ऊपर भी हमने plantation किया हुआ है, natural plantation. ये Rosalia के देख सकते हैं आप। यहां पर एलिवेशन को हाईलाइट करने के लिए हमने एक प्लांटर बेड लिया है जो कि एल शेप्ड है। सारी घर की सर्विसेज आर हिडन अवे इनटू अ सर्विस टेरेस जहाँ से ओवरहेड टैंक का रास्ता है, सारे एसी के आउटडोर यूनिट्स प्लेस्ड हैं। यहाँ पे भरपूर धूप आती है इसलिए कपड़े सुखाने का काम यहाँ पे होता है। सारे एसी के आउटडोर यूनिट्स हैं तो इनकी सर्विसिंग यहाँ से हो जाती है। एंड ये एक स्पाइरल स्टेयरकेस लीड्स टू द ओवरहेड टैंक जहाँ पे सारी प्लम्बिंग के वॉल्स हैं। ये सारी सर्विसेज मेन टेरेस से डिस्कनेक्ट हो जाती हैं, दिखती नहीं। एलिवेशन का एक बहुत ही ब्यूटीफुल फीचर है ये प्लांटर्स जो कि यहाँ पे फ्रंट में पूरी एज पे हमने लिए हुए हैं। बहुत खूबसूरत लगते हैं जब ये बढ़ जाते हैं और इनका फॉल आता है फसाड पे।